व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ आप सभी का लुल्लू दाई। तो गाइस आज हम लोग आ गया है पागलक विलेज। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे पीछे में डीसी बंगला और ये पागलक एरिया। तो आज हम लोग यहाँ में काम करेगा JNC NSS डिपार्टमेंट का तरफ से। उसका तरफ से आज हम लोग पागलक बस्ती को एकदम नीट एंड क्लीन साफ सफाई करेगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। और ऊपर से हम ग्रुप 6 का कैप्टन है आप लोग का लुल्लू दाई, तो वीडियो तो बनता ही है, तो इसीलिए हम आज वीडियो बना रहा है। तो गाइस वीडियो को शुरू होने से पहले आप लोग को हम पासीघाट से कैसे सनराइज दिखता है उसको दिखाएगा अभी। तो आप लोग देख के देखो। तो गाइस आप लोग देख ही लिया कोमली घाट से कैसे सनराइज का व्यू देखने को मिलता है। और अभी लगभग 6 बज गए, तो अभी काम को शुरू करते हैं और वीडियो को भी शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो गाइस आप लोग को अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में। अभी के लिए गुड बाय।